Myself Kiran, I welcome you on official YouTube channel of VGM Vishav Gyan Mantra. I teach you science for ETT cadre. Now today we discuss our next topic, tissue. Let us see what is tissue. Tissue kya? A group of cell similar in structure that work together. Kya hai? A group of cell similar in structure that work together to perform a particular function form a tissue. क्या कहता है कि सेल का एक समूह जो ढांचे के अंदर समान हो, जिसका आकार एक जैसा हो और वो किसी एक काम को करे, उसे हम क्या कहते हैं? टिश्यू कहते हैं. मान लेते हैं हमारे सेल क्या थे? छोटे छोटे कण थे. जब एक छोटे छोटे कणों का समूह मिलके कोई खास फंक्शन करता है, कोई काम करता है, तो उसे क्या कहते हैं हम? टिश्यू कहते हैं. इस समूह को किस नाम से जाना जाता है? टिश्यू के नाम से जाना जाता है. द टर्म टिश्यू वॉज क्वाइंड बाई बिचत. जो टर्म टिश्यू थी ये किसने दी थी हमें? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लिख लेना. ये दी थी बिचत ने. किसने दी थी? बिचत ने दी थी और 1792 में दी थी. ये भी नोट कर लेना, बिचत ने हमें टिश्यू टर्म दी. इन विच ईयर? 1792. और बिचत को हम क्या कहते हैं? फादर ऑफ हिस्टोलॉजी के नाम से जाना जाता है. फादर ऑफ हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी का जनक पूछा जाए पेपर च, तो क्या होगा? बिचत होगा. और हिस्टोलॉजी हमारे पास क्या होती है? आपको पता होना चाहिए, स्टडी ऑफ टिश्यू. स्टडी ऑफ टिश्यू, टिश्यू की पढ़ाई नु की कहा जाता है? हिस्टोलॉजी. हिस्टोलॉजी का पिता कौन है? बिचत. टिश्यू टर्म किसने दिती? बिचत ने दिती. किस ईयर च दिती? 1792 विच दिती सी. तो जिहड़ी हिस्टोलॉजी शब्द है आपां नु आ किने दिता सी? आ सानू मेयर ने दिता सी. जे पेपर च पूछे हिस्टोलॉजी शब्द किने दिता है, तां किने दिता है? मेयर ने दिता है. टिश्यू की हुंदे ने, एक बार दोबारा कहंदे आ, बणतर विच समान सेलां दा समूह हुंदा है जो कि कोई विशेष कार्य इकट्ठे मिलके करता है, तां की बणदा है? टिश्यू कहंदे ने. समूह की कहा जांदा है? टिश्यू कहा जांदा है. टिश्यू शब्द जिहड़ा सानू बिचत द्वारा 1792 विच दिता गया सी. ਅਤੇ ਬਿਚਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ ਦਾ ਪਿਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਬਿਚਤ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ ਦਾ ਪਿਤਾ. ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਿਸ਼ੂ ਦਾ ਅਧਿਐਨ, ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਟਿਸ਼ੂ ਹੈ. ਤੇ ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ ਸ਼ਬਦ ਸਾਨੂੰ ਮੇਅਰ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ. ਇਹ 4-5 ਪੁਆਇੰਟ ਅੱਛੇ ਸੇ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਐਗਜ਼ਾਮ ਮੇਂ ਪੁੱਛਾ ਜਾ ਸਕਤਾ ਹੈ. ਹੂ ਇਜ਼ ਫਾਦਰ ਆਫ ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ? ਬਿਚਤ. ਹੂ ਗਿਵ ਟਰਮ ਟਿਸ਼ੂ? ਬਿਚਤ. ਹੂ ਗਿਵ ਟਰਮ ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ? ਉਹ ਕਿਆ ਹੋਗਾ? ਮੇਅਰ ਹੋਗਾ. ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਟਿਸ਼ੂ, ਹਿਸਟੋਲੋਜੀ. ਟਿਸ਼ੂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਸੈੱਲਾਂ ਦਾ ਸਮੂਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਸੈੱਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਟਿਸ਼ੂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. ਜਿਵੇਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨਾਂ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਸਟਾਰ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਮੂਨ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗਾ, ਐਵੇਂ ਕਰਕੇ ਗਰੁੱਪਸ ਨੂੰ ਨਾਂ ਦਿੰਦੇ ਆ. ਤੇ ਆ ਪੂਰਾ ਗਰੁੱਪ ਆਪਣਾ ਕੀ ਕਰਦਾ? ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਗਰੁੱਪ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਖਾਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਉੱਤੇ. ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਸੈੱਲਾਂ ਦਾ ਸਮੂਹ ਮਿਲ ਕੇ ਕੋਈ ਖਾਸ ਕੰਮ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਸ ਸਮੂਹ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਆਪਾਂ ਟਿਸ਼ੂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਟਿਸ਼ੂ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਪੌਦਾ ਟਿਸ਼ੂ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੰਤੂ ਟਿਸ਼ੂ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਸੈੱਲ ਪੜੇ ਸੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੋਵੇ, ਟਿਸ਼ੂ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਨੇ. ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਪੌਦਾ ਟਿਸ਼ੂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਆਚਾਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਾਪੀ 'ਚ ਬਣਾ ਲਿਓ. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਪਲਾਂਟ ਟਿਸ਼ੂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ. ਪਲਾਂਟ ਟਿਸ਼ੂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋ ਭਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਮੈਰਿਸਮੈਟਿਕ ਐਂਡ ਪਰਮਾਨੈਂਟ. ਮੈਰਿਸਮੈਟਿਕ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸਥਾਈ. ਸੌਰੀ, ਮੈਰਿਸਮੈਟਿਕ ਟਿਸ਼ੂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ, ਤੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਟਿਸ਼ੂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ. ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮੈਰਿਸਮੈਟਿਕ ਹੈ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਭਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਹੈ, ਐਪੀਕਲ. ਐਪੀਕਲ ਇਹਨੂੰ ਲੰਬਵੰਸ਼ੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਲੰਬਵੰਸ਼ੀ. ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਲੈਟਰਲ. ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਗਲੀ. ਤੀਸਰਾ ਹੈ ਇੰਟਰਕੈਲਰੀ. ਇੰਟਰਕੈਲਰੀ ਅੰਤਰਵੰਸ਼ੀ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਤਰਵੰਸ਼ੀ. ਆਪ ਇਸਕੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੇਂ ਨੇਮ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਐਗਜ਼ਾਮ ਮੇਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੇਂ ਹੀ ਨੇਮ ਦੇ ਜਾਤੇ ਹੈ. ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਤਿੰਨ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਐਪੀਕਲ, ਲੈਟਰਲ, ਇੰਟਰਕੈਲਰੀ. ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ. ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਦੋ ਪਾਰਟ ਹੈ,
सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स। सिंपल को बोलते हैं साधारण और कॉम्प्लेक्स को हम बोलते हैं गुंजलदार। गुंजलदार दो भागों में बांटा है स्थायी टिश्यू को, कौन कौन से? साधारण और गुंजलदार। साधारण के मेरे पास तीन टाइप है, पैरेन्काइमा, एक बार चार्ट बना लो आप, कोलेन्काइमा एंड स्केलेन्काइमा। तीन मेरे पास साधारण टिश्यू के पार्ट हैं। गुंजलदार को दो भागों में बांटा है, जाइलम और दूसरा है फ्लोइम। जाइलम के मेरे पास आगे चार पार्ट हैं, ट्रैकेडीज। ट्रैकेडीज जाइलम जो चार भाग से बना, ट्रैकेडीज वेसल, जाइलम पैरेन्काइमा, जाइलम रेशी। इसी तरह से मेरे पास फ्लोइम भी चार पार्ट से बना है, सीव ट्यूब। सीव ट्यूब पंजाबी में इनका कोई स्पेसिफिक नेम नहीं है, इसलिए मैं पंजाबी आपको लिख दे रही हूं ताकि आप नोट कर लो। कंपेनियन सेल जिसका पंजाबी में नाम है वो मैं साथ में लिख देती हूँ, सही सेल पंजाबी में इसको बोलते हैं, सही सेल। फ्लोइम पैरेन्काइमा, फ्लोइम फाइबर, फ्लोइम रेशे। तो ये था हमारे पास प्लांट टिश्यू, पहले दो पार्ट में डिवाइड किया, कौन कौन से में? अस्थाई और स्थाई में डिवाइड किया। उसके बाद अस्थाई के तीन पार्ट हैं, एपिकल, लेटरल, इंटरकैलरी। फिर मैंने देखा परमानेंट स्थाई के मेरे पास दो पार्ट हैं, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स। सिंपल के तीन पार्ट हैं, पैरेन्काइमा, कोलेन्काइमा, स्केलेन्काइमा। कॉम्प्लेक्स के दो हैं, जाइलम और फ्लोइम। जाइलम चार तरह से बना, ट्रैकेडीज, वेसल, जाइलम पैरेन्काइमा, जाइलम रेशी। फ्लोइम बना है सीव ट्यूब, सही सेल, फ्लोइम पैरेन्काइमा, फ्लोइम फाइबर या फ्लोइम रेशे। तो ये चार्ट आप नोट कर लेना, फिर हम इनको सबको डिस्क्राइब करते हैं। सबसे पहले देखते हैं अस्थाई टिश्यू की होता है मेरिस्मेटिक टिश्यू। अस्थाई टिश्यू के होता है, सेल ऑफ दिस टिश्यू डिवाइड कंटिन्यूअसली एंड हेल्प इन इंक्रीजिंग लेंथ एंड ग्रोथ ऑफ प्लांट। अस्थाई देखो, हम कहते हैं कि हमने ये चीज अस्थाई है। अस्थाई क्या होता है? जो बदलता रहता है। हम कभी भी कहते हैं हम टेम्परेरी रहते हैं यहाँ पे, तो क्या जो बदलते रहते हैं उसे बोलते हैं अस्थाई। जो चीज चेंज होती रही उसे क्या कहते हैं? अस्थाई। उसी तरह से जिन सेल, जिस टिश्यू के सेल में वंड होती रहती है, सेल वंड होती रहती है, सेल जो अलग अलग भागों में टूटते रहते हैं, नए बनते रहते हैं, पुराने खत्म होते हैं, वो जो है हमारे पास वो क्या होता है? मेरिस्मेटिक टिश्यू होता है, अस्थाई टिश्यू होता है। और ये टिश्यू क्या करता है? पौधे की लंबाई बढ़ाता है, पौधे की चौड़ाई बढ़ाता है और नई जो का शाखाएं पैदा करने में भी मदद करता है। इन्हें टिश्यू दे सेल लगातार वंडते हैं ते पौधे की लंबाई ते घेरा बनाने में मदद करते हैं। अब इसमें सबसे पहले है एपिकल। एपिकल टिश्यू क्या करता है? एपिकल टिश्यू जो कहां पे होता है? ये जो है शूट और रूट्स पे होता है, प्लांट की टिप और रूट्स के ऊपर होता है। मान लो ये मेरे पास प्लांट टिश्यू है, तो यहाँ पे जो टिप पे टिश्यू है जो उसकी लंबाई बढ़ाने में मदद करता है वो क्या है मेरे पास? एपिकल टिश्यू है। जड़ों की भी लंबाई नीचे की तरफ बढ़ा रहा है, जड़ों में भी मेरे पास क्या है? एपिकल टिश्यू है। तो एपिकल टिश्यू की करता है, एपिकल टिश्यू पौधे की लंबाई बढ़ाने में मदद करता है, जड़ा हेठा वधाने में मदद करता है। इट इंक्रीज इन हाइट ऑफ प्लांट, तो यह तने की टिप अते जड़ा विच पाया जाता है। आपने देखा होगा हमारे घर में होता है अलोवेरा। अलोवेरा के अंदर अगर हम उसके ऊपर से टिप काट देते हैं, इस तरह से मान लेते हैं ये अलोवेरा है, इसके टिप काट देते हैं, ये अलोवेरा क्या होता? खत्म हो जाता, आगे नहीं बढ़ता। क्यों? क्योंकि इसका ग्रोथ टिश्यू जो था वो टिप पे था, वो खत्म हो गया, एपिकल टिश्यू कट हो गया, तो ये आगे अपनी ग्रोथ नहीं करता। एपिकल टिश्यू कहाँ होता है? ये तने दी टिप अते जड़ा विचकार हुंदा है, ये पौधे की लंबाई विच बढ़ाता है। दूसरा है लेटरल। इट इज फाउंड इन रूट, स्टेम एंड बीनीथ द बार्क, दे ऑकर इन द थिन लेयर्स, इट हेल्प इन इंक्रीजिंग डायमीटर ऑफ द। वो लेटरल की हुंदा है, आवे जड़ा विच मेन आ तने विच पाया जाता है। हुण की हुंदा? हुण देखो आपां लेट दे, एग्जाम्पल मैं तुहानूं दिंदी हां, आपां लेट दे, किवें लेट दे? एवें लेट दे ना,
ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਲੇਟਦੇ ਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਆਵਾ ਲੇਟ ਗਈ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਲੇਟੇ ਹੋਏ ਆ ਤਾਂ ਕੀ ਵਧੀ ਆ ਆ ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਚੌੜਾਈ, ਲੈਟਰਲ ਤੋਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਲੇਟਣਾ, ਲੇਟਦੇ ਆ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਲੇਟਦੇ ਆ, ਐਵੇਂ ਕੀ ਵਧਦੀ ਆ ਉਹਦੇ ਦੀ ਚੌੜਾਈ ਵਧਦੀ ਹੈ। ਸੋਰੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਪੌਦੇ ਦੀ ਕੀ ਵਧਦੀ ਹੈ ਚੌੜਾਈ ਵਧਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਲੈਟਰਲ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪੌਦੇ ਦੀ ਚੌੜਾਈ ਵਧਾਉਣ ਚ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਲੈਟਰਲ ਟਿਸ਼ੂ ਪੌਦੇ ਦੀ ਚੌੜਾਈ ਵਧਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਵਿਆਸ ਤੇ ਘੇਰਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਹੋਤਾ ਗੋਲ, ਉਸਕਾ ਵਿਆਸ ਬੜਾਏਗਾ, ਉਸਕਾ ਘੇਰਾ ਬੜਾਏਗਾ, ਇਸਕੋ ਚੌੜਾ ਕਰੇਗਾ। ਤੋ ਯੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਲੈਟਰਲ ਟਿਸ਼ੂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਪੌਦੇ ਦੀ ਚੌੜਾਈ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਤੀਸਰਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇੰਟਰ ਕੈਲਰੀ, ਇੰਟਰ ਕੈਲਰੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਇਹ ਬੇਸ ਆਫ ਲੀਫ ਪੱਤੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਬਣਾਉਣ ਚ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ, ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਦੀ ਟ੍ਰਿਕ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਆਪਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਦੇਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾਂ ਪੁਰਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਦੱਸੋ। ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੋਗੇ ਜਾਂ ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੋਗੇ, ਆਹ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ। ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਟਰ ਕੈਲਰੀ ਤੋਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਇੰਟਰਵਿਊ ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਵੇਂ ਹੀ ਇੰਟਰ ਕੈਲਰੀ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਨਵੀਂ ਸ਼ਾਖਾਵਾਂ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਤੇ ਨਵੀਂ ਸ਼ਾਖਾਵਾਂ ਟੇਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪੌਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਲੈਟਰਲ, ਲੇਟਦੇ ਆ, ਲੇਟਦੇ ਕਿਵੇਂ ਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲੇਟਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਲੇਟਦੇ ਆ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਲੰਬਾਈ, ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੇਟੇ ਹੋਏ ਆ ਤਾਂ ਪੌਦੇ ਦੀ ਕੀ ਬਣਦੀ ਆ ਚੌੜਾਈ ਵਧੀ, ਐਵੇਂ ਚੌੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਆ ਨਾ। ਇੰਟਰ ਕੈਲਰੀ ਕਿਵੇਂ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਣ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਐਵੇਂ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਐਪੀਕਲ, ਆ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਲੰਬਾਈ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਐਪੀਕਲ ਟਿਸ਼ੂ ਲੰਬਾਈ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੈਟਰਲ ਚੌੜਾਈ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਇੰਟਰ ਕੈਲਰੀ ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਆ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਵੇਂ ਸੈੱਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸੈੱਲ ਗਰੋਥ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਈ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਤਾਂ ਇਸੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਲੰਬਾਈ ਚੌੜਾਈ ਅਤੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਨਵੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੂਜਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ, ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਟਿਸ਼ੂ। ਹੁਣ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਟਿਸ਼ੂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਵੈਨ ਸੈੱਲ ਡਰਾਈਵਡ ਫਰੋਮ ਮੈਰਿਸਮੈਟਿਕ ਟਿਸ਼ੂ ਲੋਸ ਦੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਡਿਵਾਈਡ। ਹੁਣ ਕੀ ਸੀ, ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਦੇ ਸੈੱਲ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਖੋ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਖੋ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਲੰਬੇ ਚੌੜੇ ਹੈ ਨਵੇਂ ਪੁਰਾਣੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਨੇ ਦੇਣਗੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਬਣ ਗਿਆ। ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਰਿਸਮੈਟਿਕ ਆ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਸੈੱਲ, ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਸੈੱਲ ਵੰਡਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਗੁਆ ਦਿੰਦੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਆਪਣੀ ਮਿਸਪ੍ਰਿੰਟ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਜਦੋਂ ਅਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਸੈੱਲ ਵੰਡਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਗੁਆ ਦਿੰਦੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਹੈਗੇ ਆ, ਆ ਸਾਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਕਰੇਗਾ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚ ਬਦਲਦੇ ਆ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਨਹੀਂ ਬਦਲਦੇ, ਇੱਕ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਕਰੇਗਾ ਸਥਾਈ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਵੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੈੱਲ ਵੰਡ ਖੋ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਸਥਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਚ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਧਾਰਨ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਟਿਸ਼ੂ, ਸਧਾਰਨ ਟਿਸ਼ੂ। ਸਧਾਰਨ ਟਿਸ਼ੂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਟਿਸ਼ੂ ਵਿੱਚ ਸੈੱਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸੇਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਸੈੱਲਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਟਿਸ਼ੂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਸੈੱਲਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਿੰਪਲ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਟਿਸ਼ੂ, ਸਧਾਰਨ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ, ਸਧਾਰਨ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ। ਇਸ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਟਾਈਪ ਸੀ, ਕਿਹੜੀ ਸੀ, ਪੈਰਨਕਾਈਮਾ, ਦੂਜੀ ਸੀ ਕੋਲਨਕਾਈਮਾ, ਤੀਜੀ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਕੈਲਨਕਾਈਮਾ। ਤਿੰਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਦੇ ਟਾਈਪ ਸੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪੈਰਨਕਾਈਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਲਨਕਾਈਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਸਕੈਲਨਕਾਈਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਆਪਾਂ ਵੇਖ ਲਈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿਖਣੇ ਲਿਖ ਲਓ, ਇਹ ਟਿਸ਼ੂ ਸੈੱਲਾਂ ਦੇ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਸੰਰਚਨਾਤਮਕ ਤੇ ਕਾਰਜਸ਼ੀਲ ਤੌਰ ਤੇ ਸਮਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਧਾਰਨ ਸਥਾਈ ਟਿਸ਼ੂ, ਸਿੰਪਲ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਟਿਸ਼ੂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਸੈੱਲਾਂ ਤੋਂ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸੰਰਚਨਾਤਮਕ ਤੇ ਕਾਰਜਸ਼ੀਲ ਤੌਰ ਤੇ ਸਮਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਰਚਨਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀ, ਪੈਰਨਕਾਈਮਾ, ਕੋਲਨਕਾਈਮਾ, ਸਕੈਲਨਕਾਈਮਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪੈਰਨਕਾਈਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪੈਰਨਕਾਈਮਾ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਜੀਵਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਦੀਜ਼ ਆਰ ਲਿਵਿੰਗ। ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜੀਵਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਦੀਜ਼ ਸੈਲਸ ਆਰ ਰਾਊਂਡ,
ये गोल आकार दे हुंदे ने ते इन्हां दी वॉल जिहड़ी है थिन हुंदी है पतली हुंदी है एवें गोल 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 जुड़े हुंदे ने एक दूजे नाल इंटरसेलुलर स्पेस आर अबंडेंट इन्हां दे अंदर सेल दे विचकार जगह काफी हुंदी है खुले खुले जुड़े हुंदे ने इट लाइज इन रूट स्टेम फ्लावर एंड फ्रूट ए पौधे दे तने जड़ां फुल ते फल विच हुंदे ने अते ए जिहड़े आ पौधे दे सॉफ्ट पार्ट विच पाए जांदे हन हुण वेखो पेरेनकाइमा कम की करदा है इट फिल स्पेस बिटवीन द अदर टिश्यू ए बाकी टिश्यूआं दे विचकार दी जगह नूं भरदा है हुण आ की है खुले खुले जुड़े हुए ने होर कोई टिश्यू दा कोई खाली जगह ते उत्थे पेरेनकाइमा चला जाएगा ए भोजन नूं स्टोर करदा है की करदा है भोजन नूं स्टोर करदा है ते इस दी सेल कंध जिहड़ी हैगी है ओह मटीरियल दा आदान प्रदान करन च मदद करदी है हुण याद रखण दी ट्रिक दसदी आ अपने कोल आ की हैगा पेरेनकाइमा पेरेन तो याद रखियो पेट अपना स्टमक पेट पेट की होंगे सब तो पहला मोटे होंगे की बदता है बंदे का पेट फुलता है उस तरह आप कहे पेट की करता है खाली जगह घेरदा है तो पेरेनकाइमा भी की करता है साढ़े को खाली जगह घेरदा है दूजा कम पेट की करता है भोजन स्टोर करता है आई करता ना तो पेरेनकाइमा भी की करता है भोजन स्टोर करता है तो आ जी ट्रांसपोर्ट ऑफ मटीरियल भी मदद करता है दो एग्जाम्पल याद रखियो पेरेनकाइमा तो याद रखना पेट साडा पेट में की होंगे भाई खाली जगह सब तो पहला आई भरता मोटे होने लगता है सब तो पहला पेट फुलता है उस तरह पेरेनकाइमा भी की करता खाली जगह भरता है पेट में भोजन स्टोर होंगे उस तरह पेरेनकाइमा भी भोजन स्टोर करता है पेरेनकाइमा के सैल लगभग गोल होंगे ने खुले खुले जुड़े होंगे ने इन्होंने विचकार की है जगह होंगी है पेरेनकाइमा की है ये जीवित होंगे ने गोल सैल होंगे ने सैल दीवार पतली होंगी है अंतर सैलुलर स्पेस सैलां विचकार जगह भरपूर होंगी है ये जड़ तने फुल फल विच पाए जाते हैं तो कम की से ये टिशू विचकार जगह भरता है भोजन स्टोर करता है तो सैल दीवार की समगरी की आवाजाई विच मदद करता है ट्रांसपोर्ट करता है पानी अंदर कड़ता बाहर कड़ता खाना अंदर ले गए बाहर ले गए इस विच भी मदद करता है नैक्सट है साढ़े कोलनकाइमा कोलनकाइमा की करते हैं इट कंसिस्ट लिविंग सैल इस विच भी जीवित सैल होंगे ने इस विच जीवित सैल होंगे ने सैल आर इन इलोंगेटेड शेप सैल की होंगे ने लंबी सकलों वाले होंगे ने सैल की होंगे ने लंबे लंबे होंगे ने इंटरसैलुलर स्पेस इज एबसेंट सॉरी इन्हों विचकार जिहड़ी जगह है वह साढ़े को नहीं होंगी खाली जगह मोनोकोट विच एबसेंट होंगे मोनोकोट बाद मैं तुम्हें दसागी कि मोनोकोट होंगे की है मोनोकोट की होंगे जिहदा बीज इक्को ही होवे हुण मटर के बीज में दो भागों में वंड देना होएगा डाइकोट कणक के बीज में बराबर दो भागों में नहीं वंड सकते ना लाइन जरूर होंगे पर इक्वल दो पार्ट नहीं बन सकते वह मोनोकोट कहने का मतलब जिस बीज के प्रोपर दो भाग उन्होंने डाइकोट होंगे तो मोनोकोट जिसका इकला भाग है मोनोकोट कहते हाँ मोनोकोट बीज का एक ही भाग इट प्रोवाइड फ्लैक्सीबिलिटी टू प्लांट कोलनकाइमा विच अंतर सैलुलर स्पेस के गैर हाजिर है ये मोनोकोट विच नहीं पाए जाते पौद्या लचकता प्रदान करते हैं कोलनकाइमा की करते हैं लचकता हुण फुलां दी टहनियां की है हवा में चुक गई वापस सीधी हो गई नहीं टुटदी ना चुकी सीधी हुई चक्कर आंदा है चुकी सीधी हुई तो किस कारण होंगे क्योंकि वो अंदर कोलनकाइमा टिशू होंदा है जिहड़ा उसनू लचकता प्रदान करता है किहड़ा टिशू होंदा है कोलनकाइमा होंदा है जिहड़ा उसनू लचकता प्रदान करता है नैक्सट है स्केलनकाइमा स्केलनकाइमा की करता है इस विच मरे हुए सैल होंगे ने हुण स्केलन तो याद रखना स तो शव शव की होंगे मरे हुए ना लाश जिन्हों कहने शव की होंगे मरिया हुआ होंगे उस तरह इस दे सैल भी की होंगे ने मरे हुए होंगे हर हुण जो शव होंगे जी लाश होंगे वह कठोर होंगी है टाइट होंगे वो हाथ वगैरह नहीं मुड़ते उस तरह स्केलनकाइमा भी की होंगे कठोर होंगे है इट सैल वॉल इज मेड ऑफ लिगनिन जी इसकी सैल कंध है वह किस तो बनी होंगी है लिगनिन तो बनी होंगी याद रखना किस तो बनी होंगी है लिगनिन तो बनी होंगी है ये जड़ा तने पौधे धारियां जी बीनस पौधे अंदर धारियां होंगे ने पत्ते अंदर वो अंदर पा जे अपने नट्स है उन्होंने बार वाला सख्त भाग है वह अंदर ही होंगे तो यह क्या मजबूती प्रदान करता है हमें वेखो स्केलनकाइमा शव शव की होंगे मरिया होया स्केलनकाइमा के सैल मरे हुए सब की होंगे कठोर तो यह भी की होंगे कठोर होंगे है स्केलनकाइमा भी कठोर होंगे हूँ जो नारियल का छिलका है वह अंदर की होंगे है स्केलनकाइमा खरोट के छिलके च की होंगे है स्केलनकाइमा जो भी सख्त पार्ट है पौधे का वो अंदर स्केलनकाइमा पाया जाता है यह सी साढ़े को स्थाई टिशू का साधारण भाग जिस अंदर तीन सी पेरेनकाइमा कोलनकाइमा स्केलनकाइमा हूँ आते साढ़े को गुंजलदार भाग कंपलैक्स टिशू गुंजलदार की होंगे इट कंसिस्ट मोर देन वन टाइप ऑफ सैल
कि इस विच एक तो वध किस्म दे सैल हुंदे हन, एक तो ज्यादा किस्म दे सैल पाए जाते हैं, तो यह एक कॉमन काम नू करदे नू, इस ते एक तरह के सैल नहीं होंगे। साधारण च की सी, सारे सैल की सी सेम सी, पर गुंझलदार च सैल जड़िया सेम नहीं होंगे, वक् वक् तरह के सैल होंगे ने। दिस परफॉर्म ए कॉमन फंक्शन, ये सारे की है एक सांझे कार्ज नू करते हैं, एक काम नू करते हैं। कंपलैक्स इन्ने तरह के से दो से जाइलम ते फ्लोएम। जाइलम वेखते हाँ, जाइलम की है एक कंडक्टिंग टिश्यू है, ये किसी चीज़ नू कंडक्ट करता है, अपने अंदर स्टोर करता है। ये अंदर चार तरह के सैल पाए जाते हैं, कड़े कड़े ट्रैकडीज, वैसल, जाइलम पैरनकाइमा, जाइलम फाइबर। हुण याद रखियो, ये अंदर जाइलम पैरनकाइमा तो इलावा सारे मृत है, जाइलम पैरनकाइमा तो इलावा के ने सारे मृत ने। ते जाइलम देखो, जय तो जाइलम ते जय तो ही जल है ना, जय तो जल हुंदा ना, उस तरह हुण जाइलम की करता है, जल दा आदान प्रदान करता है। इट कैरी वाटर एंड मिनरल फ्रॉम रूट टू डिफरेंट पार्ट, एक ही करता है मिट्टी तो पानी ते खनिज लेके पौधे दे बाकी भागा तक की करता है पहुंचाता है। जाइलम जय तो जाइलम, जय तो जल, याद रखना जदों भी जल माइंड चाहेगा कि धरती तो लेना है, धरती तो फिर खनिज भी ले लवेंगे तो पौधे के सारे भागा तक पहुंचा देवेंगे। एक संचालक टिश्यू है, चार किस्म दसियां ने तुहानू, ट्रैकडीज इत्थे होणा सी, वैसल, जाइलम पैरनकाइमा, जाइलम रेशी। जाइलम पैरनकाइमा सिर्फ एक ही होंगे जो जीवित होंगे, बाकी ये अंदर की होंगे ने मृत होंगे ने। यह पानी के खनिजा जड़ा तो पौधों के वक् वक् हिस्सों तक पहुंचा है। हुण फ्लोइम, यह भी चार तरह के सैल तो बने होंगे, सीव ट्यूब, कंपेनियन सैल, पंजाबी कहने सही सैल, फ्लोइम पैरनकाइमा, फ्लोइम रेशी। हुण ये अंदर जी रेशी है यह मृत होंगे ने, बाकी सारे जीवित होंगे ने। तेनों कि जीवित ने ते सिर्फ फ्लोइम रेशी की ने, मृत ने, एक ही मृत होंगे। जाइलम फ्लोइम चो क्वेश्चन आ सकता है, जाइलम जय तो जल, जल प्रदान करता है, तो जल जाइलम च कौन जीवित होंगे, पैरनकाइमा, बाकी सारे मृत। फ्लोइम च एक ही मृत होंगे, कौन मृत होंगे है, रेशे, बाकी सारे जीवित। हुण की है ये की करता है, भोजन करता। हुण वेखो, फैतो फ्लोइम ते फैतो फूड है ना, फैतो फ्लोइम ते फैतो फूड, दोवें वर्ड सेम है। तो यह की करता है, पत्तियां तो भोजन लेके पौधे के सारे भागों तक पहुंचा दिता है, पत्तियां तो भोजन लेना है तो पौधे के सारे भागों को दे दिता है। तो यह सी साडे कोल फ्लोइम का कम की होंगे, सीव ट्यूब, इतने हम असी सही सैल, फ्लोइम पैरनकाइमा, फ्लोइम फाइबर। फ्लोइम फाइबर रेशे को छड़ के बाकी सारे जीवित होंगे ने, तो यह पत्तियां तो भोजन लेके बाकी पौधों तक पहुंचा है। तो यह सी साडे कोल पौधा टिशू। पौधा टिशू के अंदर आप पहले दो पार्ट किए, कि अस्थाई स्थाई। अस्थाई सैल बंड होंगी, स्थाई च नहीं होंगी। अस्थाई के तीन पार्ट से, एपिकल, लैटरल, इंटरकेलरी। स्थाई नू दो भागों च वंडिया, साधारण ते गुंझलदार। साधारण नू अगे तीन भागों च वंडिया, पैरनकाइमा, कोलनकाइमा, स्केलनकाइमा। गुंझलदार नू दो च, जाइलम ते फ्लोइम। अज आप प्लांट टिशू कंप्लीट कर लिया है, अज इन्ना ही। थैंक्स एंड हैव ए नाइस डे। वीडियो नू लाइक, शेयर ते चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।